जिल हिजा की दसवीं ग्यारहवीं बारहवीं तारीख को तो कुर्बानी के अज्ञाम होते हैं इन दिनों में कुरबानी अंजाम दी जाती है अब कुर्बानी के जो मसाइल हैं उसमें खास बड़ा मसला है कि किस पर कुर्बानी वाजिब है तो इसकी वजह ध्यान से सुन ले जिस शख्स के पास जिस मर्द या औरत के पास अगर इतना माल है जो छः ग्राम चांदी की कीमत तक पहुँच जाए माल में चाहे सोना हो चांदी हो कैश हो बैंक बैलेंस हो या तिजारत का सामान हो या किसी जगह पर इन्वेस्ट किया हो ये सब मिलाकर अगर 612 ग्राम चांदी की कीमत को अगर रकम पहुंच जाती है जो आज के जम, आज के जमाने में आज की तारीख के एतबार से सैतालीस हजार रुपए यानी 47,000 के आसपास होती है उसकी वैल्यूशन अगर इतना माल है तो ऐसे मर्द या ऐसे ऑर्ड तो पर कुर्बानी वाजिब होगी हाँ अगर उन पर कर्ज है तो पहले कर्ज माइनस किया जाएगा कर्ज माइनस करने के बाद अगर इतनी रकम बचती है तो ऐसे मर्द या ऐसे ऑर्डर पर कुर्बानी वाजिब होगी उनको कुर्बानी अदा करनी होगी हज पर या दे नहीं देखिए कुर्बानी और हज के साथ कोई खास रिलेशन नहीं है ताल्लुक नहीं है आदमी ने हज पढ़ी हो हज अदा किया हो या हज अदा न किया हो जिसके पास भी इतना बैलेंस है यानी इतना माल है जिसके मैंने निसाब बताया छह सौ बारह ग्राम चांदी के आसपास अगर इतना माल है तो चाहे उसने हज अदा किया हो या हज अदा न किया हो उसके ऊपर कुर्बानी वाजिब होगी अगर किसी ने हज अदा किया और उसके बाद उसके पास माल नहीं है हज अदा कर लिया उसके बाद उसके पास इतना माल नहीं है कि जो 612 ग्राम चांदी की कीमत को पहुंचता हो तो ऐसे शख्स पर कुर्बानी वाजिब नहीं होगी दूसरी तो एक बात खास अपने मुशरे में एक बात ये चलती है कि हमारे घर में समझो अगर चार या पांच अफराद है मर्द औरत मिलाकर तो अगर किसी एक ने कुर्बानी अदा कर ली तो सबकी तरफ से कुर्बानी अदा हो जाएगी ये आमदनी बात मशहूर किसी किसी घरों में होती है लेकिन ये गलत है सही ये है कि सबका अकाउंट अलग अलग होगा अगर मर्द के पास छह सौ जक़ात का और जो कुर्बानी का निसाब है तो ऐसे शख्स पे कुर्बानी खुद के ऊपर भी वाजिब होगी अगर औरत के पास इतना माल है, तो औरत के ऊपर भी वाजिब होगी जितने भी मालिक मर्द औरत घर में है और जिन जिन के पास इतना माल है हर एक पे कुर्बानी वाजिब होगी इस वीडियो को लाइक करें हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन जरूर प्रेस करें